अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। दोस्तों, नई वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। देखे जी, अल्लाह ताला की तरफ से पानी का अज़ाब, कितना सैलाब है। पंजाब पूरा तकरीबन आधे से ज़्यादा पाकिस्तान पूरा डूब गया। ये देखिए हमारे ज़िले का हाल है, हमारी तहसील का ये हाल, कितना बुरा हाल हो गया है। अल्लाह ताला सब मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और सब भाइयों को बचाए इस मुसीबत से, इस अभी दुख भरे टाइम पे। अल्लाह ताला इन सब की मदद करे। और ये देखें कैसे हालात हो गए हैं, घरों में पानी घुस गया, दीवारें, लोगों के मकान गिर गए, माल तकरीबन डूब गया, फसलें तो 100% ख़त्म हो गई। और ये देखिए अभी भी आज तीसरा दिन है, पानी कितना स्पीड से चल रहा है और बता रहे हैं कि पीछे से पानी और भी आ रहा है। तो दुआ करें अल्लाह ताला हमारे मुल्क पे रहम करे और हमारे गरीब किसानों के हाल पे रहम करे। बाकी देखते अभी क्या होता है। तकरीबन कम से कम 1 महीना तो लग जाना है ये सारा पानी जाने में, यहाँ से सूखने में। उसके बाद अंदाज़ा हो सकेगा कि किसका कितना नुकसान हुआ है। लोगों के पहले महंगाई की वजह से इतने हालात ख़राब थे, लोग परेशान थे। बस ऊपर से अल्लाह ताला का ये जो अज़ाब है, अल्लाह ताला बस रहम करे। दोस्तों, वीडियो पूरी देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। आप लोगों के लिए मेहनत करके ये वीडियो लेके आते हैं, सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। आप लोगों के तावन का शुक्रिया। ये देखें कोई भी चीज़ नहीं बची है, कोई भी चीज़। लोगों के जानवर तकरीबन बह गए, गाय भैंसे सब ख़त्म हो गए, कुछ डूब गए, कुछ इधर उधर चले गए। बहुत परेशानी का आलम है। अल्लाह बड़ा है, वो रहम करने वाला है। इंशाअल्लाह इन गरीबों की खुदा ही मदद करेगा। बाकी और तो गवर्नमेंटों के तो बस की बात नहीं है, वो ना वो करेंगी। देखें ये पानी अभी भी कितना स्पीड से चल रहा है, बहुत ही बुरा हालात हो गया। तकरीबन पूरा आधे से ज़्यादा तो पंजाब डूब गया। ये देखें ये गरीब लोग हैं बेचारे, सारी ज़िंदगी की उनकी जमा पूंजी है। और ये देखें पूरे मकान गिर गए, पहले कच्चे पक्के मकान थे लोगों के, वो भी सब गरीबों के तबाह। अभी इनका पता नहीं क्या बनेगा और ये कैसे लोग गुजारा करेंगे। अल्लाह ताला माफ़ करे। देखें कोई चीज़ बची है, कुछ भी नहीं बचा है, तबाह हो गया अभी हर चीज़। देखें यार तकरीबन 7-8 फीट से ज़्यादा पानी आया था। ये मकान तकरीबन 100% गिरा के दोबारा ही बनाने पड़ेंगे, ये किसी काम के नहीं रहा है अभी। अल्लाह जाने उनके कैसे बेचारों के हालात होंगे, इनके क्या निज़ाम होगा, उनके पास खाने की भी कोई चीज़ होगी या नहीं होगी, वो मकान कैसे बना पाएंगे। बस दोस्तों दुआ करें अल्लाह ताला